नमस्कार दोस्तों, आप सब लोग को स्वागत है मेरे चैनल क्रिएटिव इन्वेंशन में। दोस्तों, आज एक मदरबोर्ड आया है रिपेयर होने के लिए, जो जेब्रोनिक्स का है। देख सकते हैं आप, जेब्रोनिक्स का ये मदरबोर्ड है। इसका प्रॉब्लम ये है कि ये तो चल रहा है, लेकिन उसका जो डेट एंड टाइम है वो हमेशा कांस्टेंट नहीं रहता, मतलब बार बार वो चेंज होता है। उसका जो सीमस बैटरी है उसको भी वो कस्टमर ने रिप्लेस करके देख लिया है, लेकिन उसका डेट एंड टाइम फिक्स नहीं हो रहा है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे इस प्रॉब्लम का सलूशन करते हैं और कैसे इसको हम सीक्वेंशियल वाइज स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। तो इसके लिए मैं एक डायग्राम बनाया हूँ, जो हर कोई मदरबोर्ड में, हर किसी टाइप का भी मदरबोर्ड हो, उसका सीमस सेक्शन इसी तरह से ही काम करता है। देखिए, एक डायग्राम हो गया बैटरी का। देखिए, जिसका एक पॉजिटिव लाइन होता है और एक नेगेटिव लाइन जो कि ग्राउंडेड होता है। और वो जो पॉजिटिव लाइन है वो हमेशा एक रजिस्टर 1K, जिसका वैल्यू है 1K, उसके थ्रू वो उधर एक डायोड लगा रहता है, उसमें जाके वो इनपुट होता है। कहीं भी हो सकता है, एक डायोड है, इस पिन में भी हो सकता है, इसमें हो सकता है, इसमें भी हो सकता है। उसके बाद क्या होता है, रजिस्टर से दो आउटपुट फ्रॉम रेगुलेटर के थ्रू, और एक जाता है हमारा पीसीएच को, जहाँ पर हमारा क्लॉक बनता है। तो आइए हम चेक करते हैं इसको कैसे कैसे, इस स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं कि हमें क्या क्या करना चाहिए। पहले हमें क्या करना चाहिए, बैटरी चेंज करके देखना चाहिए। चेक बैटरी कनेक्टर एंड सॉकेट, क्योंकि हमारा बैटरी चेक करना चाहिए। उसके बाद सॉकेट चेक करना चाहिए, क्योंकि ये जो सॉकेट है प्लास्टिक का, ये कभी कभी क्या होता है, गलती से बैटरी डालने के टाइम में अच्छी सही तरीके से ना डालने के कारण वो एक प्लास्टिक का कनेक्टर होता है जो कि बीच में टूट जाता है। तो इसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन इसका तो बैटरी कनेक्टर अभी पूरा सही है। तो हम लोग बैटरी को भी आप लोग को मैं दिखा देता हूँ। एक नया बैटरी है, जिसका वोल्टेज भी बराबर जितना मिलना चाहिए वो मिल रहा है। देखिए, मैं दिखा देता हूँ। देखिए, इसका वोल्टेज बराबर आ रहा है 3.12, मतलब ये बैटरी भी सही है। तो प्रॉब्लम क्या आ रहा है, क्या दिक्कत हो रहा है इसमें, तो हमें इसको ट्रेस करना है। मतलब हमारा जो पहला स्टेप था, ये जो बैटरी चेंज करके देखना चाहिए, चेक बैटरी एंड कनेक्टर एंड सॉकेट, वो सब सही है। उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, बायस करना चाहिए। लेकिन इसका बायस जो है वो पूरा का पूरा सही है, मैंने देख लिया, क्योंकि वो अच्छे ढंग से चल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं। तो उसका बायस का इशू नहीं है। तो इसका इशू क्या हो सकता है, ये जो दो कंपोनेंट लगा है, जो कि एक रजिस्टर है होता है, उसका वैल्यू 1K का है, और एक डायोड होता है, उसमें ही कोई दिक्कत होता है। तो हमें क्या करना है, स्टेप नंबर 3, सीमस बैटरी पावर सेक्शन ट्रेस एंड रिजॉल्व। तो हमें क्या करना है, उसका जो पॉजिटिव लाइन होता है, बैटरी का पॉजिटिव लाइन जो ए है, उसको हमें ट्रेस करना है, वो रजिस्टर का वैल्यू और वो डायोड सही है या नहीं है। तो चलिए हम लोग ट्रेस करके देख लेते हैं। सभी बोर्ड में, जितना भी बोर्ड हो, उसका बैटरी सेक्शन अलग से ही रहता है, और वो एक रजिस्टर और हमेशा एक डायोड के थ्रू कनेक्ट रहता है। इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ। ये तो सब सही है, एक बार देख लेते हैं उसका डेट एंड टाइम ठीक होता है या नहीं। मैं थोड़ी देर पहले ही किया था, लेकिन अब आपको थोड़ा चला के भी दिखा देता हूँ कि इसका डेट एंड टाइम ठीक होता है या नहीं। किया था मैंने, थोड़ी देर पहले किया था इसको, लेकिन वो सॉर्ट आउट नहीं हो रहा है। तो चलिए हम इसको चला के देखते हैं एक बार। डिस्प्ले को मैंने लगा दिया, हीट को रिजर्व करने के लिए हीट सिंक को मैंने लगा दिया। उसके बाद देखते हैं।
एक बार। ये अभी हमारा चलने लगा है, देख लेते हैं। मैं कीबोर्ड भी कनेक्ट करके रखा हूँ, इसके बायस में मैं एंटर होकर आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैं ले चलता हूँ आपको कंप्यूटर के और दिखाता हूँ। देखिए इसका टाइम जो है, डेट है, टाइम है, वो सेट नहीं है। मैं थोड़ी देर पहले इसको किया था सेट, लेकिन वो नहीं हो रहा है। अभी दिखा रहा है 5/12/2014, मतलब ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो रहा है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कैसे इसको सॉर्ट आउट करेंगे। तो हमें क्या करना चाहिए ना, इसका जो पॉजिटिव लाइन है उसका हमें ट्रेस करना चाहिए। तो हमें क्या करना चाहिए, पहले इसका जो पॉजिटिव सप्लाई है उसको हमें ट्रेस करना चाहिए। इसके पहले मैं इसको इस सब कनेक्टर को रिमूव कर लेता हूँ, आसानी होगा थोड़ा करने में काम। दोस्तों को वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिए, नहीं तो पता नहीं चलेगा बाद में आपको कुछ भी। वीडियो देखते हो तो भाई लाइक एक कर दो यार, सब्सक्राइब ही नहीं सही लाइक कर दीजिए। लाइक करने में तो कोई बुरा नहीं, थोड़ा लाइक करने से मेरे को बहुत अच्छा लगता है और एक वीडियो बनाने में। तो आपको तो पता ही होगा कितना मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में, तो लाइक कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका। मीटर का और भी थोड़ा ध्यान रखिए। देखिए इसका नेगेटिव ए है जो कि ग्राउंडेड है, ग्राउंड के साथ कनेक्ट है। इसका पॉजिटिव लाइन ए है। तो हमें क्या करना है, पॉजिटिव लाइन को ट्रेस करना है, कहाँ से कहाँ जा रहे हैं। देखिए इसके बाजू में बगल में एक छोटा सा रजिस्टर लगा है, मैंने बताया था, जो कि 1K का वैल्यू का है। उसमें देखिए कंटिन्यूटी मिल रहा है, मतलब उसमें जा रहा है। उसके बाद ये डायोड में जाना चाहिए, लेकिन डायोड में नहीं जा रहा है वो, क्योंकि मैंने बैटरी इंसर्ट नहीं किया है। अभी देखिए वो डायोड में कंटिन्यूटी हमको मिल जाएगा। देखिए देख लिए, मतलब इस रजिस्टर से होते हुए वो इस डायोड में जाके इनपुट हो रहा है। उसके बाद ये जा रहा है क्लॉक जनरेटर आईसी, और एक जा रहा है हमारा 2 आउटपुट डायोड का है जो, और एक जा रहा है हमारा जो पीसीएच को होता है। ठीक है, उसके बाद मैं एक बार इस रजिस्टर का वैल्यू चेक कर लेता हूँ, जो कि 1K का रजिस्टर है। देख लेते हैं इसका वैल्यू, रजिस्टर सही है या नहीं। कभी कभार ये रजिस्टर खराब होने के कारण भी वो होता है ऐसे। रजिस्टर को चेक करने के लिए आपको बैटरी को हमेशा रिमूव करना चाहिए, क्योंकि यहाँ बैटरी सेक्शन का जो रजिस्टर और डायोड लगाता है वो ओपन होता है, मतलब किसके साथ वो कनेक्ट नहीं रहता अंदर से। तो इसे हम बोर्ड में ही चेक कर सकते हैं। दिक्कत हो रहा है। तो इस रजिस्टर का वैल्यू मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए वन के का रजिस्टर है, देखिए बराबर मिल रहा है। ठीक है, मतलब ये रजिस्टर हमारा सही है। तो आप क्या कर सकते हैं, इसका सॉल्यूशन और एक है, ये डायोड भी सही है लगता है मेरे को,
लेकिन कभी कभार ये क्या होता है, अंदर से कटने के कारण वो ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो क्या करना चाहिए आपको, इस स्टेज में आपको पहले इसको अच्छे से रीसोल्डरिंग करना चाहिए। अगर काम नहीं बना तो आपको क्या करना चाहिए, रजिस्टर का वैल्यू चेक करना चाहिए, नहीं तो इस डायोड को, कोई भी एक भी ख़राब होगा। तो मुझे लगता है इसमें ये प्रॉब्लम है कि ये डायोड जो है वो ख़राब है। दिखा देता हूँ, इसको एक बार हम चेंज करके देख सकते हैं। ये जो डायोड है, ये डायोड ये ख़राब है। और देखिए इसके बाजू में एक है 1K का रजिस्टर। तो डायोड को मैं चेंज करके दिखाता हूँ। इसके लिए हमारे पास एक पुराना बोर्ड है जिसमें देखिए मैं बोला था ना आपको, सबका कनेक्शन एक ही होता है। देखिए इस पॉजिटिव लाइन एक 1K का रजिस्टर के थ्रू इसमें जा रहा है, इस डायोड में। तो सबका लाइनिंग जो होता है वो एक ही होता है सब बोर्ड में। तो हम लोग इस डायोड को उखाड़ के अभी उस जगह पे बिठाएंगे, तो लगता है काम हमारा बन जाएगा। ठीक है, देख लेते हैं अभी क्या होता है। इसके लिए हमें ब्लोअर को ज़रूरत है। ब्लोअर भी चालू कर दिया। उसके बाद देखते हैं इस डायोड को उखाड़ के इस जगह पर लगा के देखते हैं। देखिए आ गया। देख लीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये है वो, ठीक है। अब इसको हम लोग वहाँ पर लगा के आपको दिखाते हैं। ये उखाड़ लिए खराब भला, यहाँ पर हम लग देते हैं इसको। अभी इसको हम लगा देते हैं उसमें। लगाना इतना आसान काम नहीं है, थोड़ा मेहनत भी करना पड़ता है। अरे यार, उड़ गया। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से इसको बिठा दिया है इस जगह पर। देख सकते हैं आप, यहाँ पर मैंने बिठा दिया। उसके बाद हम उसको थोड़ा
सोल्डरिंग भी कर लेते हैं ताकि अच्छे से वो बैठ जाए। अरे यार, ओ माय गॉड, ये निकल गया फिर से। इसको अच्छे से बैठा ना हो। तो ये बहुत अच्छी तरह से बैठ गया है। उसको थोड़ा अभी साफ करना है हमें। अच्छी तरह से साफ करना है आपको। साफ करना बहुत ज़रूरी है आपको। अगर आप इस फील्ड में काम करते हो तो इसको साफ करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर बाद में बहुत दिक्कत खड़ा करेगा आपके लिए और उस कस्टमर के लिए भी। देखिए, इसको आप देख सकते हैं इस साइड में। देखिए, बहुत अच्छी तरीके से बैठ गया है ये रजिस्टर और एक डायोड। इस डायोड को जिसको मैंने चेंज किया था। तो चलिए, इसको मैं अभी इसको बायस में जाके आपको टाइम एंड डेट सेट करके दिखाता हूँ। क्योंकि उस कस्टमर का कहना था अगर कहीं भी वो डेट एंड टाइम सेट हो जाता है तो फिर वो बाद में 1 घंटे के बाद वो फिर जैसा था वैसे हो जाता है, मतलब वो सही नहीं रहता। तो चलो देख लेते हैं अभी। मेरी ख्याल से तो ये हो जाना चाहिए। चालू करता हूँ, ध्यान डालता हूँ पहले। वीडियो दोस्तों बहुत लंबा वीडियो बन रहा है, क्योंकि जिसको पता है वो तो बोलेगा अरे इतने से चीज़ के लिए क्यों इतना बड़ा लंबा वीडियो बना रहा है। अरे भाई, लंबा बनाना मेरा मकसद नहीं। मैं तो इसको 5 मिनट के अंदर ही ख़त्म करने वाला था, लेकिन मेरा मकसद ये है कि मेरा जैसा जो भी है, मेरा भाई है, जो भी है, मेरा दोस्त है, सब आप सब इसको जानिए इसके बारे में और आगे पहुंचाइए, क्योंकि हम लोगों को मिलके ही हमारा इंडिया को आगे ले जाना है। तो चलिए इसको चालू करते हैं। तो हमारा ये अभी चालू हो गया है। और डिस्प्ले भी हमारा आ चुका है। देख लीजिए आप, सिस्टम में डिस्प्ले भी आ चुका है। अभी क्या करते हैं, हम इसको टाइम एंड डेट सेट करते हैं। इसका जो टाइम एंड डेट सेट करते हैं उसके बाद लगभग 1 घंटा या 1.5 घंटा के बाद हम लोग देखेंगे कि ये सही हुआ है या नहीं। इसका जो टाइम है एक बार मैं देख लेता हूँ। अभी 6:18 हुआ है। उसके बाद आज 06/27/2019। ठीक है, अभी हम इसको F10 करके एग्जिट कर लेते हैं। उसके बाद फिर जाते हैं 22 में।
तो फ्रेंड्स देखिए, अभी इसका बायस रीसेट नहीं हुआ है। देखिए डेट एंड टाइम बिल्कुल भी ठीक है, मैंने सेट किया था, देखिए बिल्कुल भी सही है। और ये जो हमारा काम है वो बिल्कुल हमारा सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है। तो भाई वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना, लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। मेरे चैनल को ज़रा सब्सक्राइब कर दीजिए भाई, एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि एक लाइक मेरे को लगता है कि मेरे को कोई आशीर्वाद दे रहा है। प्लीज़ मेरे को आगे बढ़ावा दीजिए, मैं आगे इस तरह का ट्रिक आपको बताता रहूँगा। और इससे ज़्यादा अगर जानना है, मेरे सर के चैनल है, मेरे सर जो मेरे टीचर है, मेरे गुरु है, मेरे बड़े भाई है, सब कुछ है, उनका चैनल है क्रिएटिव हार्डवेयर एंड साइंटिस्ट। उसके आप जाके विजिट करके ज़्यादातर वीडियो आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे से वो समझाए हैं और आप कुछ सीख सकते हैं उससे। और जाके उनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए अभी तक नहीं किए हैं तो बाय बाय, लव यू ऑल, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।